हेलो गाइस, तो आज हम क्रिस्पी पोटैटो डबल लेयर चिप्स बनाएंगे। ये बहुत ही क्रंची होते हैं, बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो एक पोटैटो लेना है, इसको ऐसे छिल लेना है और नहीं क्या वो जो आलू चिप्स की मशीन आती है ना, उससे ऐसे लेयर करना है, एकदम पतले आना चाहिए। फिर इसको वॉश कर लेंगे और इसको थोड़ा सा पोंछ लेंगे। फिर इसमें थोड़ा सा और डालेंगे और फिर एक लेयर डाल देंगे और थोड़ा सा कॉर्नफ्लेवर डालेंगे और इसको ऐसे रोल करेंगे और उसमें टूथपिन का पिन लगा देंगे और फिर इसको ऑयल में हम फ्राई करेंगे और ये क्रंची हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और इस पे थोड़ा सा हम पार्सली और सॉल्ट डाल देंगे और खाओ यार। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब।